है, देख सकते हैं ये पिकनिक मनाने वाला ही है। हाँ दोस्तों, आज हमारे आए हैं पेरवाघाग पिकनिक मनाए आई पारला। यहाँ कोनो दिक्कत नहीं है। ये इकार पेरवाघाग हेड झरनाटा है पेरवाघाग के। मोर चैनल का सब्सक्राइब कर देवा मुन्ना ऑफिशियल के। जिधर देख रहे हैं पत्थर ही पत्थर नज़र आ रहा है। पिकनिक का बहुत अच्छा जगह है पिकनिक के लिए। मेरा दोस्त लोग साथ हम लोग आए हुए हैं। दोस्त लोग को देखिए, मेरा दोस्त लोग है ये इस लोग का इस बार ग्रुप डी में हो गया है। और देखिए अच्छा से देखिए दोस्त लोग हैं, सब सारे हम लोग पिकनिक मनाने आए हुए हैं। ये 2022 का लास्ट था, इसीलिए आज 25 दिसंबर को हम लोग आए हुए हैं सारे लोग। कोई सेल्फी भी ले रहा है। देखिए ये मेरा पार्टनर है, ये बेस्ट फ्रेंड है। अभी देख सकते हैं ये पत्थर ही पत्थर, जिधर जितना तो नज़र दौड़ाइए पत्थर ही पत्थर है। ये जंगल का एकदम बीचों बीच है ये पेरवाघाग। ये खुंटी रांची से 70 किलोमीटर की दूरी पे है। ये सब्जी में है आलू, मटर, पनीर, बीम, चिकन, चावल बन के रेडी हो गया है। सलाद उधर दोस्त लोग काट रहा है। ये हमारा कारीगर है, देखिए यही लोग दोनों पूरा फुल हम लोग को सबको खाना खिला रहे हैं, मस्त बना रहे हैं। इन लोग एंजॉय भी नहीं कर पा रहे हैं अभी थोड़ा भी। ये देखिए हम लोग का सारा आइटम अभी बन रहा है, देख सकते हैं। ये बीम, फूल गोभी, आलू, मटर तो बन गया है, रेडी हो गया है। चिकन बन गया, रेडी हो गया है।
लोग अभी पूरा मस्ती से डांस कर रहे हैं। लोग ये पूरा डांस कर रहे हैं, मस्ती में पूरा फुल एंजॉय कर रहे हैं। अभी पेरवाघाट 2022 25 नवंबर 2022 को आए हैं, सारे दोस्त लोग हैं। प्लानिंग बहुत दिन से चल रहा था कि चलो कहीं घूमने। So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. लाइट चला गया, लाइट नहीं यहाँ पे, यहाँ लाइट है। यहाँ देख सकते हैं हम लोग का चेहरा भी दिख रहा है। यहाँ तो लाइट उतना नहीं था, यहाँ अच्छा लाइट है। हाँ, ये अभी खुंटी में है, अभी खुंटी से नहीं पार हुए हैं।
वीडियो करते थे। मारू से सही टाइम गाड़ी